हेलो एवरीवन, दिस इज हिमांशु कुमार श्रीवास्तव। वेलकम टू यूट्यूब चैनल लॉजिकली जियोलॉजिकल। दिस वीडियो लेक्चर इज फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मिनरल्स पार्ट टू। लश्चर। लश्चर रिफर्स टू द जनरल अपीयरेंस ऑफ अ मिनरल सरफेस टू रिफ्लेक्टेड लाइट। लश्चर जनरली रेफर्स टू द अपीयरेंस और शाइन ऑफ अ मिनरल। इन अनदर वे वी कैन से दैट luster of a mineral refers to the amount of light reflected and reached to the eyes of the observer is called luster. There are two types of luster: metallic luster, non-metallic luster. Metallic luster, minerals with shiny appearance of polished metal, example pyrite. Non-metallic luster are referred to as vitreous luster, resinous luster, pearly luster, greasy luster, silky luster, adamantine luster, and dull luster. Now, what are vitreous luster? Vitreous luster, minerals with glassy appearance. Example, quartz and tourmaline. Now, what are resinous luster? Resinous luster having the appearance of resin, examples sphalerite and sulfur. Now, what are pearly luster? Pearly luster appearing iridescent, similar to pearls or some seashells, example talc, muscovite, apophyllite. Now, what are greasy luster? Greasy luster appear to be covered with a thin layer of oil, example nepheline. Now, what are silky luster? Having the surface appearing to be composed of fibers, example chrysotile, it is a variety of asbestos, gypsum. Now, what are adamantine luster? Adamantine luster, a bright, shiny, brilliant appearance similar to that of diamond. Example, diamond, cerussite. Now, what are dull luster? Dull luster not reflecting significant amount of light or showing any play of colors. Example, kaolinite and niter. Niter is also known as potassium nitrate. Now, this is pyrite, showing metallic luster. Quartz, garnet, sulfur, graphite, pearly luster, shining luster, submetallic luster, dull luster, metallic luster, and garnet shows adamantine luster, quartz vitreous luster, resinous luster sulfur, we have already discussed, greasy luster, graphite, pearly luster, talc, muscovite, and calcite, shining luster, submetallic luster, hematite. Now, diaphanity. Diaphanity is a mineral's degree of transparency or ability to allow light to pass through it. और डायफिनिटी मिनरल का एक ऐसा प्रॉपर्टी है जो कि मिनरल को, मिनरल के पास कितना एबिलिटी है लाइट को ट्रांसमिट करने का, वो डायफिनिटी डिटरमाइन करता है। ठीक है, डायफिनिटी के बेसिस पर हम लोग मिनरल्स को तीन तरह से बांटते हैं। फर्स्ट वन इज ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट मिनरल एंड ओपेक मिनरल्स। ठीक है, व्हाट आर ट्रांसपेरेंट मिनरल्स? मिनरल्स which can allow to pass light through them is called transparent minerals. Or transparent minerals are those which can transmit the light properly through them. For example, uncolored quartz is of transparent calcite. ठीक है, what are translucent? Translucent minerals, when the minerals
are capable of transmitting light partially, then they can be considered as translucent. मस्कोवाइट इसका एक एग्जांपल है, ये ट्रांसलूसेंट का. व्हाट आर ओपेक मिनरल्स? ओपेक मिनरल्स आर नॉट कैपेबल ऑफ ट्रांसमिटिंग लाइट कंप्लीटली और पार्शियली, दे आर कंसिडर्ड एज ओपेक मिनरल्स. ट्रांसपेरेंट में क्या था कि लाइट वो वैसा मिनरल जो अपने मिनरल्स से उस पर लाइट को पास करवा दे, एक साइड से दूसरे साइड अगर लाइट पास कर जाए उसको हम लोग ट्रांसपेरेंट मिनरल बोल रहे थे. ट्रांसलूसेंट मिनरल कि थोड़ा लाइट जाए थोड़ा नहीं जाए, मतलब धुंधला टाइप का, ठीक है, तो उसको हम लोग ट्रांसलूसेंट मिनरल बोलते हैं. ऑपेक मिनरल्स कि लाइट ना तो उस साइड जाए ना उस साइड से आए, मतलब कंप्लीटली डार्क, ठीक है, लाइट थोड़ा सा भी ट्रांसमिट नहीं करें, उसको हम लोग ऑपेक मिनरल्स बोलते हैं. मोस्ट ऑपेक मिनरल्स शोज मेटेलिक क्लस्टर. अब यहाँ से कनेक्ट कीजिए मेटेलिक क्लस्टर और ओपेक मिनरल्स. ओपेक मिनरल्स से ज़्यादा मेटेलिक क्लस्टर शो करते हैं, ठीक है. ये देखिए डायफिनिटी में ये कैल्साइट है जो कि ट्रांसपेरेंट मिनरल है, ठीक है. ये मस्कोवाइट ट्रांसलूसेंट, ये सिनेबर. सिनेबर ये शायद मरकरी सल्फाइड है, टॉक्सिक मरकरी सल्फाइड. नाउ स्ट्रिक, द स्ट्रिक ऑल्सो कॉल्ड पाउडर कलर ऑफ अ मिनरल इज द कलर ऑफ द पाउडर प्रोड्यूस्ड व्हेन इट इज ड्रैग्ड अक्रॉस एन अनवेदर्ड सरफेस, ठीक है. स्ट्रिक यानी कि पाउडर फॉर्म होता है मिनरल का, ठीक है, अनवेदर्ड पार्ट. ऐसा नहीं कि वेदर्ड हो गया तो उसको ले लेंगे, नहीं, फ्रेश सैंपल का जब उसका हम लोग पाउडर फॉर्म लेंगे तो उसको हम लोग स्ट्रिक बोलते हैं. पाउडर फॉर्म में वो कौन सा कलर शो कर रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रिक, ठीक है. अगर स्ट्रिक नहीं हुआ तो उसको हम लोग वाइट या कलरलेस बोलते हैं, जनरली जो कि क्वार्ट्ज में अधिकतर हम लोग को देखने को मिलता है. स्ट्रिक इज स्पेशली इम्पॉर्टेंट फॉर आइडेंटिफाइंग ओपेक एंड कलर्ड मटेरियल्स और मिनरल्स एंड इज लेस यूजफुल फॉर सिलिकेट मिनरल्स. सिलिकेट मिनरल्स के लिए स्ट्रिक ज़्यादा यूज का नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि अधिकतर वो कलरलेस ही लगभग शो करते हैं सारे मिनरल्स. फिर आता है द सरफेस वेयर ओवर द मिनरल इज ड्रैग्ड इज कॉल्ड स्ट्रिक प्लेट एंड जनरली इज मेड अप ऑफ पोर्सलिन टाइल्स और वी कैन से दैट पोर्सलिन प्लेट. मतलब कि जिस पर हम लोग मिनरल को रगड़ते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, पोर्सलिन प्लेट. वो जो प्लेट बना होता है वो पोर्सलिन का बना होता है, पोर्सलिन टाइल का बना होता है, जिसको हम लोग स्ट्रिक प्लेट बोलते हैं. उस पर रगड़ते हैं मिनरल्स को तो कलर शो करता है उसको हम लोग, वो स्ट्रिक होता है, जिस पर रगड़ते हैं वो स्ट्रिक प्लेट होता है, वो पोर्सलिन टाइल का बना होता है. यहाँ पास देखिए ये हेमाटाइट है जो कि रेड लश्चर दे रहा है, ये पायराइट है और सॉरी ये सिनेबार है, ये पायराइट है, ठीक है. और पायराइट जो होता है उसका येलो कलर्ड होता है, येलो कलर का होता है लेकिन डार्क कलर्ड स्ट्रिक देता है. और पायराइट विच हैज सिमिलर कलर टू पायराइट इन हैंड स्पेसिमेन एज येलो गोल्ड स्ट्रिक. दैट्स हाउ वी कैन डिफ्रेंशिएट बिटवीन फिएट एंड गोल्ड ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रिक. और पायराइट इज ऑल्सो कॉल्ड फोर्स गोल्ड. पायराइट को हम लोग स्ट्रिक के बेसिस पर ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं क्योंकि ये गोल्ड की तरह ही दिखता है, अधिकतर लोग बेवकूफ बन जाते हैं, इसलिए उसको हम लोग फुल्स गोल्ड भी बोलते हैं पायराइट को. और हेमाटाइट शोज कंसिडरेबल वेरिएशन इन कलर व्हेन व्यूड इन हैंड स्पेसिमेन बट हैज अ डायग्नोस्टिक रेड स्ट्रिक दैट हेल्प्स टू डिस्टिंग्विश हेमाटाइट फ्रॉम गैलेना. नेवर कन्फ्यूज विद गैलेना एंड हेमाटाइट. We can identify on the basis of streak.
Now there is one another and important property, luminescence. What are luminescence? When some minerals will emit light when they are activated by an energy from other than visible light, such an effect is called luminescence. There are three types of luminescence. First one is fluorescence, second one is phosphorescence, and third one is thermoluminescence. Fluorescence. A fluorescent mineral gives off visible light when they are struck by energy of a shorter wavelength is called fluorescence. Examples: fluorite, scheelite, and willemite. Now, what are phosphorescence? If the visible emission continues after the energy source is turned off, the mineral is called phosphorescent minerals. Examples: pectolite. Now, what are thermoluminescence? Thermoluminescence are when the mineral gives visible light in response to heating. In response to heating is called thermoluminescence. Examples: apatite and calcite. That's all about today's lecture. Thanks for watching. You can follow me on Telegram channel @ logically geological. Once again, thanks for watching.